हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका जाना पहचाना होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर दीपक अडवाणी और मैं मेरे चैनल होम्योपैथिक वाइन्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सब लोग भलीभांति रूप से परिचित हैं कि मैं आप लोगों के लिए डे बाय डे न्यू वीडियोस पब्लिश करता हूं रिगार्डिंग होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी देता हूं एंड होम्योपैथिक डिजीज के बारे में भी विस्तार से बताता हूं। तो आज इसी क्रम को जारी रखते हुए आपके लिए एक और बेहतरीन और महत्वपूर्ण होम्योपैथिक टॉपिक या मेडिसिन कह लीजिए, जस्टिशिया अधोटोडा सिंघी या वसाका का पौधा, जो कि आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम पे बहुत ही बेनिफिशियल इफेक्ट दिखाता है। किसी भी तरह की कोई कफ हो या जिसे खांसी कहते हैं, पुरानी से पुरानी कफ हो या चेस्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, वहां पर जस्टिशिया अधोटोडा का बहुत बेहतरीन प्रभाव देखा गया है। वही मैंने इस वीडियो में आपके समक्ष रखने का प्रयास किया, आपको समझाने का प्रयास किया कि किस तरह से ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम और अभी जैसे विंटर सीजन चल रहे हैं तो उसके लिए कितना महत्वपूर्ण साबित हो सकती है जस्टिशिया अधोटोडा। इसे कॉमन भाषा में कहते हैं वसाका या सिंघी का पौधा। तो इसके बारे में मैंने पूरा आपको जानकारी देने का प्रयास किया है। तो आप सभी लोगों से निवेदन करना चाहूंगा कि इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा। आपको अगर पसंद आता है तो प्लीज एक लाइक एंड शेयर बिल्कुल कीजिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि होम्योपैथिक वाइन्स एक मात्र ऐसा चैनल है जहां पर आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन एंड डिजीज के रिगार्डिंग पूरी जानकारी प्रोवाइड करा जाती है मेरे द्वारा। सब्सक्राइब करने के लिए आपकी स्क्रीन के राइट साइड में रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है या सब्सक्राइब कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है, वहां केवल दबाना है, पुश करना है और पास में एक जो बेल आइकन है वहां पर भी पुश कीजिएगा। उसके बाद ही जैसे कोई मेरा नया वीडियो आने वाला होगा, अपडेट होने वाला होगा, तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा और रिगार्डिंग आप जो भी होम्योपैथिक जानकारी है वो प्राप्त कर सकते हैं। और हाँ, एक बात और कहना चाहूंगा, सब्सक्राइब करके आप जो प्रीवियस वीडियोज हैं पूरी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट बहुत अच्छी प्लेलिस्ट बनी हुई है, प्रीवियस वीडियोज की बहुत बेनिफिशियल वीडियोज है, वो भी आप लोग देखकर चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए आज हम बात कर लेते हैं जस्टिशिया अधोटोडा के बारे में। जैसे कि मैंने बताया, इसे कॉमन भाषा में कहते हैं, देसी लैंग्वेज या अदर पैथीज में से कहा जाता है वसाका या फिर सिंघी। इसके बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना चाहूंगा। ये एक प्लांट हर्ब है। वैसे ये आपको पूरे इंडिया में या भारत में देखने को मिल जाएगा। ऐसा कॉमन पौधा है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि कल्टीवेशन इसका नहीं होता हुआ दिखता है। पूरे भारत में आपको ये उगता हुआ दिखाई दे जाएगा। ज्यादा बड़ा पौधा या पेड़ तो नहीं कह सकते हैं, अप्रोक्स 2 से 3 मीटर इसका पौधा होता है और इसकी जो पत्तियां होती हैं वो थोड़ी चौड़ी प्रकार की होती हैं। फूल इसके अंदर पाए जाते हैं, हल्के सफेद और नीले रंग के फूल इसके अंदर पाए जाते हैं। एक खास बात आपको बताना चाहूंगा, विंटर सीजन के अंदर ही इसके फूल खिलते हैं। अदर सीजन में इतना ये फार्मिंग इसका नहीं हो पाता है। विंटर सीजन के अंदर ही कलेक्शन भी इसका विंटर सीजन के अंदर ही किया जाता है। होम्योपैथिक पॉइंट ऑफ व्यू बात करें तो इसका जो हम लोग अपनी प्रैक्टिस में यूज में लेते हैं, मदर टिंचर उपयोग में लिया जाता है। पोटेंसी में भी काम में ले सकते हैं, बट मैं मेरी क्लिनिकल प्रैक्टिस की बात कर रहा हूं। मैं पोटेंसी और मदर टिंचर दोनों का उपयोग करता हूं। फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो है इस दवाई को बनाने के लिए इसकी जो चौड़ी पत्तियां होती हैं, लीव्स का प्रयोग करती है, क्योंकि उसका अर्क ही इतना बेहतरीन मेडिसिनल प्रॉपर्टी रखता है, जिसकी वजह से जस्टिशिया का जो प्लांट है वो आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम की किसी भी डिजीज को कवर करता है। इसके अंदर मौजूद कुछ खास तरह के एल्केलॉइड्स मौजूद होते हैं, वोलेटाइल ऑयल्स होते हैं इसकी पत्तियों में, जो इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी को मेंटेन रखते हैं। तो ये जस्टिशिया या वसाका या सिंघी के बारे में कुछ हुई थोड़ी सी कॉमन जानकारी इस पौधे के बारे में। अब आइए इसके जो बेसिक, जैसे कि मैंने बताया कि थेराप्यूटिक पॉइंट ऑफ व्यू, रेस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है हमारा श्वसन तंत्र, उस पर बेहतरीन प्रभाव देखने को मिलता है। तो वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं इस वीडियो में, तो ध्यान से सुनते जाइएगा। ग्रेट एक्सपेक्टोरेंट का काम करती है। थोड़ा सा हिंदी में समझाना चाहूंगा। ग्रेट एक्सपेक्टोरेंट का ये मतलब होता है कि आपकी जो छाती है, चेस्ट है, वहां पर कफ का अगर जमा हो गया हो, बलगम जम गया हो, कंजेशन हो गया हो, चेस्ट में किसी भी तरह की कोई परेशानी हो रही है चेस्ट से रिलेटेड, उसको बाहर एक्सपेल आउट करने का, बाहर निकालने का काम करता है। क्योंकि खांसी, किसी भी तरह की कोई खांसी हो, चाहे वो बार्किंग कफ हो, ब्रोंकियल अस्थमा में हो रही खांसी हो, ब्रोंकाइटिस हो, न्यूमोनिया से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, लंग्स में कोई प्रॉब्लम हो रही हो, खांसी रुक नहीं रही हो, बड़े हो बच्चे हो, वहां पर ये आपके जो बॉडी का कंजेशन है, चेस्ट का में जो कंजेशन हो रहा है कफ के कारण,
तो उसको एक्सपेल आउट करने का काम ही जस्टिशिया अधोटोडा करता है। ये आप अगर मदर टिंचर में लेना चाहें तो 10 से 15 बूंद 1/4 कप गर्म पानी में यूज करें, दिन में 2 से 3 बार, तो आपको काफी अच्छा आराम देखने को मिलेगा। अब बताना चाहूंगा कि बच्चों की जैसे एक खास बात है कि बच्चों में सर्दियों में वुपिंग कफ काफी देखा जाता है, डिस्निया लाइक कंडीशन हो जाती है, बच्चा जो खांस खांस के परेशान हो जाता है, रात को काफी तकलीफ होती है, उसे सो नहीं पाता है, जैसे ही लेटता है तो बच्चे को परेशानी होने लगती है, नेजल ब्लॉकेज हो जाता है, खांसी रुकती नहीं है और नीला सा पड़ जाता है, सफोकेशन हो जाता है, चेस्ट में काफी पेन होने लगता है। तो वहां पर खांसी को रोकने के लिए, जैसे कि मैंने बताया कि पुरानी से पुरानी कितनी भी खांसी हो, किसी भी डिजीज से रिलेटेड हो, चाहे एस्थमेटिक कफ हो, चाहे ब्रोंकाइटिस का हो, चाहे न्यूमोनिया में हो रहा हो, चेस्ट का कंजेशन हो, लंग्स को क्लियर आउट करने में भी जस्टिशिया का बहुत बढ़िया रोल देखा गया है। सोते समय पेशेंट को खांसी चले, रात को काफी परेशानी हो, तो बिल्कुल आपके दिमाग में जस्टिशिया क्लिक आउट होनी चाहिए, जो कि आपके जो चेस्ट का कंजेशन है उसको रिलीज करती है, एक्सपेल आउट करती है। किसी भी तरह का कफ हो, ग्रीन कफ निकल रहा हो, येलो स्पूतम हो, रस्टी स्पूतम हो, ब्लडी स्पूतम हो, तो किसी भी तरह के कफ को बाहर निकालने का काम जस्टिशिया अधोटोडा ही करता है। उसके बाद आपको बताना चाहूंगा कि जैसे कि सुबह में मॉर्निंग कफ के अंदर मॉर्निंग में भी परेशानी हो रही हो और नाइट में भी ज्यादा परेशानी हो रही हो, शाम को 5 बजे से लेकर रात को 9 से 10 बजे तक पेशेंट को काफी बेचैनी हो रही हो, इरिटेशन सा फील हो रहा हो, इसमें एक खास बात यह है कि 1 पैरोक्सिज्म, 2 पैरोक्सिज्म, 3 पैरोक्सिज्म, 1, 2, 3 3 तरह के पैरोक्सिज्म के कफ होते हैं। जस्टिशिया वहां काम में ली जाती है जहां 2 पैरोक्सिज्म का कफ हो। इस तरह के कफ के अंदर जस्टिशिया का उपयोग किया जाता है, जैसा कि मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेशन करके बताया। इस तरह के कफ में जस्टिशिया अधोटोडा को हम लोग उपयोग में ले सकते हैं। और बात करूंगा जैसे कि पेशेंट को ठंड लगती है सुबह और शाम को या रात को सोते वक्त, तो ठंड लग के कपकपी छूटना, उस समय खांसी की जो कंप्लेन है बहुत ज्यादा आना, शिवरिंग होना, कपकपाना, तो यहां पर इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है फीवर और चिल की स्टेज में भी, जिसके साथ में कफ इन्वॉल्वमेंट हो जाए। न्यूमोनिक पेशेंट कभी आपने देखा होगा, बच्चों में छोटे जैसे बच्चे होते हैं, 3 से 8 साल तक के बच्चे होते हैं, उन्हें विंटर सीजन में काफी ज्यादा परेशानी होती है। तो विंटर सीजन अभी जैसे चल रहा है, तो उसमें आप जस्टिशिया अधोटोडा को भूले नहीं, बहुत बेहतरीन काम इसका आपको देखने को मिलेगा। और एक खास बात इसके बारे में बताना चाहूंगा कि जैसे कि कोई पेशेंट खांसता रहता है, बिल्कुल रिलीफ नहीं मिल रहा है, तो जस्टिशिया का जो 30 पोटेंसी में है, आप लोग एक्यूट में रिपीटेशन भी कर सकते हैं। 1 चम्मच पानी में 3 से 4 बूंद आपने हर 1-1.5 घंटे से रिपीट कर ली, तो आपको किसी भी एंटीबायोटिक लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको बहुत ही अच्छा सूदिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो कुल मिला के ये समरी में यही कहना चाहूंगा कि जस्टिशिया अधोटोडा या वसा का एक ऐसी हर्बल मेडिसिन है जिसका की उपयोग अदर अलाइड पैथीज में भी किया जाता है, बट हमारे होम्योपैथिक मेडिकल सिस्टम में बहुत ही बेहतरीन रोल इसका आपको देखने को मिलेगा। तो आप अगर यूज करना चाहें तो बिल्कुल मदर टिंचर फॉर्म में भी यूज कर सकते हैं और इसका पोटेंसी में भी यूज कर सकते हैं। एक हर्बल मेडिसिन होने के साथ साथ ये इंडियन प्लांट भी है, जो कि आपको इजीली इसकी मेडिसिन अवेलेबल हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो ये हुई जस्टिशिया अधोटोडा के बारे में जानकारी। किसी भी समरी यही कहना चाहूंगा कि किसी भी तरह की कोई खांसी हो, पुराना से पुराना कफ हो, अगर पेशेंट को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, तो जस्टिशिया अधोटोडा का मदर टिंचर या 30 या 200 पोटेंसी अपने पास में रखे और होम्योपैथिक फिजिशियन की गाइडेंस में आप लोग इसे यूज कर सकते हैं, क्योंकि विंटर्स में बच्चों में और बड़ों में बहुत ज्यादा देखा गया है। जस्टिशिया किसी भी होम्योपैथिक मेडिसिन की जो पेटेंट कफ सिरप होती है उसमें भी इन्वॉल्व किया जाता है, इसीलिए मेरे रिकमेंडेशन के हिसाब से बहुत अच्छी दवाई है। इस बारे में अगर आपको कोई जानकारी ज्यादा प्राप्त करनी हो तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। आप किसी भी डिजीज के रिगार्डिंग अगर प्रॉपर कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो बिल्कुल आप डिस्क्रिप्शन लिंक चेक कीजिएगा, वहां मेरा ईमेल आईडी और अदर लिंक्स दिए हुए हैं, बिल्कुल आप लोग चेकआउट कीजिएगा इसको। नेक्स्ट वीडियोस में फिर मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए आप जुड़े रहिएगा, लाइक एंड शेयर बिल्कुल कीजिएगा और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।